मैं कहां से लो मतलब तो बोल रहा कैसे रे अरे तू यहां बैठो रे हे तो मसाला खत्म है हुआ है तो यार देखिए मिस्त्री चल रहे हैं चल मेरे को उड़ा गला फिर मैं क्या करूं चल तो लेके चले आ रहा हूं चल ज्यादा ठग तो है ऐसा करा आगे ले जल्दी जल्दी भरे ले कैसे खके आ रहा है खांसी है रही है बहुत जोर की ये खांसी चले चले ना ना अरे तू यहाँ बोले मसाला बड़ू मैं हमारे मिस्त्री बैठे ले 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 ना ना अबे साले अरे इधर हाँ उठवा ना देख अंदर अंदर हाँ चल देखा बाहर जाओ अंदर ले जाओ अरे जो मिस्त्री तो ऊंचे पे इन्हें कैसे दूं बाप रे हाँ तो वो मसाला दे देखो मसाला दे दो सीट भाई ने अंदर रखा था अच्छा अरे जानी खांसी को दे दिया अरे मैंने कहा तो कहाँ घुसो आज हाँ कहाँ दिक्कत है लाला अरे वो खांसी है रही है चल पकड़ा चल मैं गाड़ी लेके आऊँ ये बैठ ठीक है गाड़ी लेके आ रहा हूँ ठीक है लेके आ A few moments later. चलो ऊपर टोपी बना गई हैं मैं देख रहा हूँ यार जाते बड़ा परेशान हूँ जहाँ कर रहा जी डॉक्टर की दुकान थोड़ी है डॉक्टर की दुकान गे है चल मैंने बड़ी आती काट ली है तेरी सर्दी है क्या पता है कि तेरे को चल तो दवाई दवाई डॉक्टर से पहले तो डॉक्टर तो जोड़ा था फिर अरे तू यार डॉक्टर जी बैठे जहाँ बैठ जहाँ बैठ अबे तू है कौन तू फिर कहाँ चलो वाले अरे डॉक्टर छठी तो होगा अरे कहाँ से बेवकूफ आया ये दिक्कत है दिक्कत वो है ना डॉक्टर दिक्कत जाए इसी को तो पूछ रहा हूँ इसमें क्या दिक्कत है जाए रुपये कहाँ से भी क्या होता है कहाँ से तो कहाँ गया है यहाँ पर बाप रे आइए देखते हैं अच्छा तो इनको कब से खांसी हुई है ये 2-3 दिन तो 2-3 दिन हो गए कहाँ गया ये मेरा कोट आला भाई इतना छोटा तोड़ नहीं है तो इसके नीचे आ जाएगा कहाँ से लाइए सब पेशेंट को आप इसको उठाओ अंदर लेके चलो आ गया ये यहाँ से अरे ये तो ये आ गया इसको अंदर लेके चलो चले चले चलो चलो खाओ देखो वो बैठा हुआ है कहाँ वो बैठा है सामने अरे कहाँ से आया अभी ये कहाँ गया है यहाँ से पता ना कहाँ से पेशेंट लाते हैं ऐसे अबे साले बिना तो ज़्यादा बनाना है बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का अरे वो करो अरे ये तो ये रहा हाँ जो डॉक्टर साहब बताया अरे इसको कपड़े वपड़े उतार दो पहले इसके जो डॉक्टर बनना बस जादू सा हो रहा है यहाँ पे डॉक्टर ने इलाज करना चलो इसका इलाज करते हैं इसको लिटाओ पहले चले जाओ
अंदर है गई कहाँ गया है यहाँ? अरे आपके कंधे में बैठा हुआ है, बता दो मुझे। इसको कैसी खांसी है ये? पकड़ो इसको। सीधा लेटो। अरे सीधी करो इसको। बैगन तो डर लगा तो डॉक्टर पढ़ दीजिए गया भाई ये यहाँ से कहाँ से पेशेंट लेके आते हो आप ऐसे? अरे लूटे दवा दो आय। दवा लगाओ डॉक्टर है क्या तुम पे सुना है पता नहीं कहाँ चला जाता है। अरे ये इधर आ गया है, ये रहा देखो क्या कैसे फोन चला रहा है क्या? मोबाइल फोन नहीं है ये, बीपी मशीन है। पकड़ो इसको, बांधो और वहाँ ले जाके बांधो इसको। हंसी आओ बांधो इसको, रस्सी लेके आओ। यही पकड़ो। है पकड़ो इसको, दबा के पकड़ो। जीरो करो सब अरे भाई सीधे रहो सीधे। अभी बीपी अच्छे से चेक करने दो। बंद गई कहाँ गया मरीज? तो मरीज साला साथ वाला आया वो और परेशान कर रहा है। ये रहा इधर इधर। क्या हुआ? भाई तुमने ऐसे क्यों मारा था? पकड़ो इसको। उठाओ उसको, उठाओ उधर से। कहाँ गायब हो गया ये? आप ऐसे आराम से लेके आते हो। मैं तुम यहाँ पर जाना और तो लूनो दो लूं 哎呦我的妈！ देखो बोरा निकालो इसको, निकालो निकालो करना। अभी मैं इंजेक्शन लेके आता हूँ, टाइट से पकड़ना। ना इंजेक्शन लगाऊंगा मैं तो मोटा इंजेक्शन लगा रखिए रुकिए पकड़ के रखो, घो पकड़ के रखना। इसको पकड़ के रखो इससे अभी इंजेक्शन लगाना है। इसको उतारो। इसकी कैसी खांसी है? कहाँ कब से हुई थी इसको खांसी? अरे कटमन पूछो पकड़ के रखो। मैं कर लो काम सामने ढालो जी चलो इसको मल दो थोड़ा। ठीक है, इसको उठा के बिठा लो। अभी भी मल दो हाँ हल्का सा मल दो। बस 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 बिठा लो बिठा लो। लेटा हुआ तो जा हां दवाई ले लूंगा लेटो है दवाई ले लूंगा हां 3 खुराक दूंगा। एक खुराक अभी दे देना, एक शाम को दे देना, एक कल सुबह, कल फिर से लेके आना है। ठीक ठीक है, ये ले जाओ, ये लो दवाई पकड़ो और इनको आराम से लेके जाना। 3 खुरियाँ हैं इसमें। निकल ले मैं दवाई लेने चल हां अरे अरे चल चलो चप्पल कौन नहीं बहनचोद अरे इसको उतारो ये। कितना कैसा इंजेक्शन लगाया घाटे के अंदर आ रही है जाके समय लगेगा, इतनी जल्दी कैसे हो जाएगी? ओलो, लेके जाओ इसको पकड़ के। मैं आऊंगा चल चल लेके आओ, आराम से लेके आओ इसको। निकल बिठा दो, यहीं बिठाओ अभी। बैठो हाँ भाई दवा ले ली ना? फीस फीस कौन देगा?
फीस मांगे डॉक्टर साहब, फीस दे दे। फीस? जी फीस। चलो फीस नहीं दूंगा। मैं आऊंगा तू जो ऐसे जो कर रहा है गाड़ी में चल। देख रहे हो? नालायक पेशेंट थे। हेलो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक वीडियो को करें। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।